सुनो, दुपट्टा सही कर लो। सुनो, ठीक से खड़े हो जाओ। जिंदगी में बात बन गई, इश्क मजहब इश्क में। इतना जोर से क्यों हंस रही हो? आराम से भी तो हंस सकती हो ना। क्या है यार आपका, ये मत करो वो मत करो। मैं एक लड़का हूँ और मुझे पता है रोड पे चलने वाले